Welcome to my The Golden English channel. So today we will read the story of Who Will Bell the Cat. बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधेगा? Once a group of rats lived in a grocery shops. अब देखो ग्रोसरी का मतलब क्या होता है? मतलब कि किराने वाला, मतलब कि किराने वाले की दुकान पर, ठीक है। एक बार एक चूहों का समूह एक किराने वाले की दुकान पर रहता था। द रैट्स वर हैविंग अ गुड टाइम, मतलब कि जो कि चूहे थे वो बहुत अच्छा समय व्यतीत कर रहे थे। दे वुड ईट स्टमक फुल एंड रन वट एवर केम इन देयर वे। अब वो पेट भरकर खाते और फिर उसे तहस नहस कर देते जो भी उनके रास्ते में आता। द ग्रोसर वॉज अनहैप्पी टू सी द रैट्स ग्रोइंग फैट डे बाई डे। अब वो मतलब कि जो अनहैप्पी का मतलब क्या होता है? उदास। अब जो कि किराने वाला था ना, अब वो मतलब कि बहुत उदास हो गया कि मतलब कि चूहे बढ़ते ही जा रहे और वो मोटे ताजे होते जा रहे थे। फिर वन वन नाइट द रैट्स क्रिएटेड अ हैवोक इन द स्टोर। हैवोक का मतलब क्या होता है? प्रलय, ठीक है। एक रात चूहों ने मतलब कि बहुत प्रलय मचा दी उस स्टोर में। द नेक्स्ट मॉर्निंग व्हेन ग्रोसर ओपन हिज स्टोर, अगले दिन जब जो कि किराने वाला था, जब उसने अपना स्टोर को खोला तो फिर ही वॉज टेकन अबैक टू सी इट्स कंडीशन। द ग्रोसर बिकम फ्यूरियस एंड ब्रॉट अ कैट टू हिज स्टोर नेक्स्ट डे। अब क्या हुआ ना, जो कि वो नहीं था ग्रोसर, है ना, वो मतलब कि जब वापस आया तो वो उस कंडीशन को देख के बहुत आग बबूला हो गया। फ्यूरियस का मतलब क्या होता है? आग बबूला, ठीक है। तो फिर अगले दिन वो एक बिल्ली ले आया अपने ग्रोसर की दुकान पर। तो फिर अब इन चूहों को देखो कि इन्हें कैसे प्रलय मचा रखी है, और ग्रोसर एक बिल्ली को लेके आया है जो कि इन चूहों को मार रही है। द कैट बिगेन टू हंट द रैट्स वन बाय वन। अब जो कि बिल्ली थी ना, उसने चूहों को एक एक करके मारना शुरू कर दिया। द रैट्स वर स्केर्ड ऑफ द कैट एंड वुड नॉट डेयर टू कम आउट ऑफ देयर होल्स। अब मतलब कि जो स्केर्ड का मतलब क्या होता है? डरना। अब जो चूहे थे वो डर चुके थे और अब अपने मतलब कि बिल से बाहर नहीं आ रहे थे। It was became it was becoming difficult for them to get the food. अब ये उनके लिए बहुत मुश्किल हो गया था कि मतलब खाने को लाना। One night the rats got together for a meeting. एक बार जो कि चूहे थे वो इकट्ठे हो गए एक मीटिंग के लिए। टुगेदर का मतलब क्या होता है? इकट्ठे होना। All the rats were worried. सारे मतलब कि जो रैट्स थे, चूहे थे, वो चिंतित थे। वर्ड का मतलब क्या होता है? चिंतित। And wanted to get rid of the cat. मतलब कि अब सारे जो है चिंतित थे और अब वो मतलब कि जो बिल्ली थी उससे आज़ादी पाना चाहते थे। दे स्टार्टेड थिंकिंग एंड गिव देयर आइडिया वन बाय वन, सॉरी, दे स्टार्टेड थिंकिंग एंड गिव देयर आइडिया वन आफ्टर द अदर। अब वो जो कि उन्होंने सोचना शुरू किया और फिर एक एक करके मतलब एक एक बाद वो मतलब कि अपने आइडियाज़ देने शुरू कर दिए। फिर अ यंग रैट ऑल्सो केम अप विद अ प्लान। अब एक जवान चूहा मतलब कि वो अपने प्लान के साथ आया। द रैट सेड वी शुड टाई अ बेल अराउंड द कैट्स नेक। उसने बोला कि हमें मतलब कि जो बिल्ली नहीं होगी उसके नेक का मतलब क्या होता है? गला। उसके मतलब कि उस पर एक हमें घंटी बांध देनी चाहिए। वेन एवर शी मूव बेल्स विल जिंगल एंड वी वुड नो दैट शी इज़ कमिंग। उसने बोला जब भी वो चलेगी तो फिर वो जो घंटी होगी वो तो अब बजेगी, फिर बाद में हमें पता चल जाएगा कि वो आ रही है। एंड वी कैन इमिजिएटली रश टू द होल्स देन। इमिजिएटली का मतलब क्या होता है? फटाफट, ठीक है। और फिर हम फटाफट अपने होल्स की ओर भाग जाएंगे। All the rats listened to the plan intently. One rat said, "It's a great plan." अब जो सारे चूहे थे ना वो ठीक से मतलब कि आश्चर्य से इस प्लान को सुन रहे थे। इंटेंटली का मतलब क्या होता है? आश्चर्य से। और फिर उनमें से एक चूहे ने बोला कि एक बहुत अच्छा प्लान है। We can save our life if we know the cat is coming our way. उसने बोला कि हम अपनी जान बचा सकते हैं अगर हमें पता चल गया कि बिल्ली रास्ते में आ रही है। Everyone jumped with joy and started to celebrate their freedom from cat. अब क्या हुआ ना, जो कि मतलब कि सारे जो है ना मतलब कि उछल कूद करने लगे और मतलब कि मज़े करने लगे। वो अपनी खुशी मनाने लग गए, उसका जश्न मनाने लग गए, मतलब कि कैट से फ्रीडम पाने का, आज़ादी पाने का।
Some of them were discussing about how to arrange for the bell. अब कुछ उसमें से डिस्कस कर रहे थे कि मतलब कि बेल को हम कैसे अरेंज कर सकते हैं, घंटी को हम कैसे अरेंज कर सकते हैं. An elderly rat was sitting quiet in the corner. एक बूढ़ा जो चूहा था वो कॉर्नर में चुपचाप बैठा था. He said, "My dear fellows, has anyone thought who will bell the cat?" अब उसने बोला कि मेरे प्रिय साथियों, क्या किसने सोचा है कि कौन घंटी बांधेगा उसकी गले पर. Hearing this, all the cats sat down sadly and started to thinking of a plan. अब यही सुनते हुए जो सारे मतलब चूहे थे वो उदास होकर एक प्लान के बारे में फिर सोचने लग गए. Please like and subscribe my channel. Thank you.